हेलो बच्चों, वेलकम टू माय चैनल। स्वागत है आपका हिमा किड्स क्लास में। बच्चों, आज हम कविता पढ़ेंगे। हुआ सवेरा चिड़िया बोली। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। चलो स्टार्ट करते हैं। हुआ सवेरा चिड़िया बोली, बच्चों ने तब आंखें खोली। अच्छे बच्चे मंजन करते, मंजन करके कुल्ला करते, कुल्ला करके मुंह को धोते, मुंह धो करके रोज नहाते, रोज नहाकर खाना खाते, खाना खाकर पढ़ने जाते।